ये प्रो बुक है और ये इसको रिकंडीशन के लिए रेडी किया जाता है। ये यूज़ में होती हैं तो यूज़ आइटम को जो है ना स्क्रैचेस होते हैं, स्क्रैचेस काफ़ी ये देख लें काफ़ी हद तक हैं और हम इसे जो है ना अब रेडी करेंगे इसको रिकंडीशन के लिए। रिकंडीशन जब होती है चीज़ तो वो एक आउट क्लास निकल आती है ना। तो स्क्रैचेस देखें आपके सामने कितने स्क्रैचेस हैं इन बुकों पे ना। तो अभी हम